हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं रिव्यू करने जा रही हूँ मैक आईलाइनर का, जो कि मैंने अमेज़ॉन से मंगवाया है और ये मुझे बहुत ही डिस्काउंट पर मिला है। मुझे ये 360 रुपीज़ में सिर्फ मिला है और ये आप ऑनलाइन कहीं पे भी मंगवा सकते हैं, नायका वगैरह या फ्लिपकार्ट वगैरह से भी मंगवा सकते हो, वहाँ पे भी अवेलेबल रहता है और लोकल मार्केट से भी ख़रीद सकते हो। वन ऑफ द वेरी गुड प्रोडक्ट है ये। और चलिए देख लेते हैं कि इसमें आगे किस तरीके का शेप साइज़ है इसका। ये इसकी जो लेंथ है वो इतनी बड़ी है कि आपके हथेली के बीचों बीच आ रही है, ये देखो आप। और चलिए इस पेन के बारे में और देख लेते हैं कि इस पर अगर कुछ मेंशन किया गया है कि नहीं। मॉडर्न ट्विस्ट काजल आईलाइनर, लाइनर काजल, नेट वेट 2.5 ग्राम्स, मेकअप आर्ट कॉस्मेटिक्स, मेड इन जर्मनी। इसके अलावा और भी कुछ भी इस पर नहीं लिखा हुआ है। और ये आप एज अ काजल, एज अ आईलाइनर, बोथ आप इसे यूज़ कर सकते हैं और इसे हर एज ग्रुप की लड़कियां भी यूज़ कर सकती हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ इसका ये कैसा है टेक्सचर। ये बहुत ही स्मूथ लाइन इसने खींची है। चलिए एक और खींच के दिखाती हूँ मैं। ये अगर थोड़ी ब्रॉड बनानी है तो भी आप ऐसे बना सकते हो, ये ज़्यादा डार्क हो जाएगा। तो चलिए देखती हूँ मैं अब इसका कि ये रिमूव होता है कि नहीं, क्योंकि ये वाटरप्रूफ है। तो चलिए देखती हैं, इसे मैं अभी हटाने की कोशिश कर रही हूँ बट ये हट नहीं रहा। जैसा कि आप देखो यहाँ पे मैंने रब भी किया बट ये इनविजिबल नहीं हो रहा, ये हट नहीं रहा। और ये सिर्फ वन स्ट्रोक में ही ये बहुत ही अच्छा आपके आईलाइनर का काम करेगा, आपके आईज़ पे ये स्टिक हो जाएगा। इसे रिमूव करने के लिए आप मेकअप रिमूवर का यूज़ कर सकते हैं और मैंने इसे पहले भी यूज़ किया है तो ये आपके आईज़ पे लॉन्ग लास्टिंग रहता है और बहुत ही अच्छा काम करता है। वन ऑफ द गुड प्रोडक्ट है ये, आपके आँखों पर डार्क आईलाइनर का काम करता है और लॉन्ग लास्टिंग है और वाटरप्रूफ भी है। तो दिस इज़ वन ऑफ द वेरी गुड प्रोडक्ट। इफ़ यू वांट टू परचेज, लोकल मार्केट से भी खरीद सकते हैं, ऑनलाइन से भी खरीद सकते हैं। अगर डिस्काउंट रहे तो आपको डिस्काउंट में भी ये प्रोडक्ट अच्छे दामों पे मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो ऑन मैक आईलाइनर। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।